आज की रेसिपी में हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही चटपटी चना चाट। हेलो व्यूज़, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल कुकिंग विद सुमी। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। तो व्यूज़ कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। आज की रेसिपी में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ चना चाट की रेसिपी। चना चाट बहुत ही मज़ेदार बनती है, बहुत ही चटपटी होती है और मैक्सिमम लोगों की फेवरेट होती है। तो चलिए जानते हैं कि चना चाट बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। 2 अदद आलू लेकर उनको मैंने उबाल कर उसे स्लाइसिस में काट लिया है। 1 अदद प्याज बारीक कटा हुआ, 1 अदद टमाटर उसको भी बारीक काट लिया है। 250 ग्राम उबले हुए चने, 2 अदद मैंने ग्रीन चिली जो है उसे काट लिया है। पुदीने की चटनी जो कि मैंने दही में बनाई है। इमली की मीठी चटनी। चाट मसाला हम यूज़ करेंगे 1 टीस्पून। आप कोई सा भी चाट मसाला ले सकते हैं। चना चाट को मज़ीद क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने लिए हैं थोड़े से चिप्स और ये मैदे के जो पीसेस हैं इनको मैंने फ्राई किया है ताकि हम चाट को मज़ीद क्रिस्पी बना सकें, मज़ेदार बना सकें। काला नमक मैंने लिया है 1/2 टीस्पून। आमचूर मैंने लिया है 1/2 टीस्पून। ज़ीरा पाउडर भी 1/2 टीस्पून ही लिया है। सबसे पहले एक बोल लेंगे और इसमें हम आलू जो हैं वो ऐड कर देंगे, प्याज ऐड करेंगे, चने, टमाटर, ग्रीन चिली, चाट मसाला हम इसमें ऐड कर देंगे। आप अपने जायके के मुताबिक भी इसे ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ 1 चम्मच ही ऐड करूँगी। काला नमक, आमचूर और ज़ीरा पाउडर भी ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि चाट मसाला और दूसरे जो मसाले हमने इसमें डाले हैं वो अच्छी तरह से मिक्स हो सकें। अभी आधा लेमन लेंगे और इसे हम चाट में स्क्वीज़ कर देंगे। आप इसमें लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं। अभी इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे करते हैं साइड पे और अभी हम देखते हैं कि चाट जब सर्व करेंगे तो वो कैसे करेंगे। एक प्लेट में हम ये जो चाट बनाई है ये डालेंगे। इसके ऊपर हम जो पुदीने की चटनी है वो डाल देंगे। अगर आप पुदीने की चटनी नहीं बनाना चाहते तो आप सिंपल जो दही है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसमें चिप्स डाले हैं। इनको अच्छी तरह से पहले हाथ से दबा लें ताकि ये बारीक हो जाएं, फिर इसके ऊपर डाल दें। फिर से पुदीने की चटनी डाली है। अभी इमली की मैंने मीठी चटनी बनाई है वो डालेंगे। इसकी रेसिपी भी इंशाल्लाह मैं आपके साथ बहुत जल्द शेयर करूंगी। अभी प्याज से इसको गार्निश कर देंगे। अब ये टमाटर, आलू और जो है चने, ये सारे हम एक दफ़ा से फिर इसे डालेंगे। इन सारी चीज़ों को रिपीट करेंगे। दोबारा से हम पुदीने की चटनी इसमें डालेंगे तो बस तैयार है बहुत ही मज़ेदार सी हमारी चना चाट। आप देख सकते हैं, देखने में ही ये बहुत ही चटपटी लग रही है। आप चाहें तो इसके ऊपर चाट मसाला डाल सकते हैं। अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि बहुत ही मज़ेदार चना चाट बनकर तैयार हो चुकी है। तो व्यूज़ कैसी लगी आपको हमारी आज की चना चाट की रेसिपी? उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी चना चाट की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें और साथ दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। इससे होगा ये कि हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा आपको। आप भी इस चना चाट की रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। अपनी फैमिली के लिए बनाएं, अपने दोस्तों के लिए बनाएं। इसी के साथ ही इजाज़त चाहती हूँ। फिर हाज़िर होंगी एक नई रेसिपी की वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।